अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, ये हमारी गोट है। तो माशाल्लाह दूध में काफ़ी अच्छी है। इसने 2 बच्चियाँ दी हैं अभी 12 दिन पहले। तो ये आप देख सकते हैं, अभी हम इसे खुराक दे रहे थे। उज़ैर गोट फार्म पे ये मौजूद है। ये नागरा, ये देखें इसके कान, ये देखें कान देखें इसके।